सबके लिए ये वाला पॉइंट था, कुरपर मरमा। अब कोहनी से 4 उंगल नीचे, कोहनी से 4 उंगल नीचे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। यूरिन को कंट्रोल करने के लिए, जो यूरिन को कंट्रोल नहीं कर पाते और यूरिन की कोई भी प्रॉब्लम हो उसके लिए इंद्रवस्ती है। इंद्र पानी का राजा है, इसलिए इसका नाम इंद्रवस्ती। दूसरे हाथ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। मणिबंध ब्रेन के लिए, ब्रेन के लिए, दिमाग के लिए। 1 2 3 4 5 6 7। रिवर्स 1 2 3 4 5 6 7। बीच बीच में मुस्कुराते भी रहे। चेंज 1 2 3 4 5 6 7। चेंज 1 2 3 4 5 6 7। दोनों साइड से हो गया। नाक कान गले के लिए, जुकाम के लिए, जिनको बार बार जुकाम लगता है, साइनोसाइटिस के लिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। दूसरे हाथ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। दोनों हाथों के बीच में दबाया था, पहली उंगली और अंगूठे के बीच में दबाया था। सेंटर में, तल सेंटर में, हार्ट के लिए, हार्ट प्रॉब्लम के लिए। जिनको हार्ट प्रॉब्लम है उसको आराम आएगा और जिनको है नहीं होगा नहीं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। दूसरे हाथ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। थपकी स्टिमुलेट करने के लिए, सारे पॉइंट्स को स्टिमुलेट करने के लिए